दोस्तों आप लोगों ने नोटिस तो किया होगा जब हम छींकते हैं तो हमारी आंखें बंद हो जाती हैं, लेकिन इसकी क्या वजह है? दरअसल दोस्तों जब हमें छींक आती है तो उसकी वजह ये डस्ट और बैक्टीरिया के गंदे पार्टिकल्स होते हैं जो कि हमारी नाक के अंदर चले जाते हैं, जिससे हमारे नर्वस सिस्टम को ये लगता है कि ये पार्टिकल्स हमारी बॉडी के लिए डेंजरस है, जिसकी वजह से हमारा नर्वस सिस्टम ब्रेन को ये मैसेज सेंड करता है और हमारी नाक इन गंदे पार्टिकल्स को बाहर की तरफ फेंक देती है। और जिस वक्त हमें छींक आती है हमारी आंखें इस वजह से बंद हो जाती हैं ताकि वो गंदे पार्टिकल्स हमारी आंख में ना चले जाएं। ऐसे ही और अमेजिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।